أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آية نمبر 217. یس آلونا کا آپ سے پوچھتے ہیں، کیا روٹ ہے یس آلونا کی؟ جی آسن، سین، حمزہ، لام، تالا، اسی سے پھر یہ سارا بنتا ہے. یس آلونا کا آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ سے پوچھتے ہیں. ان شہر الحرامی، حرام مہینوں کے متعلق. ان ہوتا ہے بارے میں، متعلق اباؤٹ، شہر آپ کو پتا مہینے کو کہتے ہیں. ان شہر الحرامی، حرام مہینوں کے متعلق. قتال، جنگ، فی ہی، اس میں. یہ آپ سے سوال کرتے ہیں حرام مہینوں میں جنگ کرنے کے بارے میں، کہ جنگ کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی، کیا احکامات ہیں جنگ کے. بالکل، کیونکہ عربوں میں یہ تھا کہ وہ بھی یہ مانتے تھے کہ جنگ نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، حرام مہینوں میں جنگ نہیں ہوگی. حرام مہینوں کا تصور عربوں میں بعینی ہی وہی تھا جو ہمارے ہاں. ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے کیا کیا تھا، نسی کا قاعدہ بنا لیا تھا. کیا کرتے تھے، حج کے مہینے آگے کر دیتے تھے، حرام مہینے آگے کر دیتے تھے. ٹھیک ہے، اپنی مرضی سے. مہینہ تو جو ہے وہی ہے نا، لیکن کیا ہوتا تھا، جیسے ذوالقعدہ شروع ہوا تو کیا اعلان کر دیتے تھے، اس دفعہ ذوالقعدہ اس مہینے میں نہیں آنا، دو مہینے بعد آنا. اس طرح کے انہوں نے کھیل بنائے ہوئے تھے. اس سے پھر ہوتا کیا تھا، کئی کئی سال حج کے مہینے میں نہیں ہو پاتا تھا، کئی کئی سال. وہ سائیکل چینج ہوتے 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 بڑا ٹائم لگ جاتا تھا. تو اب عربوں کے نے جب ماشاء اللہ اسلام قبول کیا، تو یہ سوال پیدا ہوا کہ حرام مہینوں کے احکامات کیا ہیں اور حرام مہینوں میں جنگ کے احکامات کیا ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ سے سوال کرتے ہیں حرام مہینوں میں جنگ کرنے کے بارے میں. قل، آپ فرما دیجئے، قتال، جنگ کرنا، فی ہی، اس دوران، کبیر، بڑا گناہ. گناہ کبیرہ سمجھتے ہیں نا، تو وہی لفظ ہے کبیر. ٹھیک ہے، ان سے کہہ دیجئے ان مہینوں کے دوران جنگ کرنا بڑے گناہوں میں سے ہے. ٹھیک ہے، اگر کوئی خود جنگ چھیڑے، جنگ کا آغاز کرے، تو وہ سخت گناہ گار ہوگا، کیونکہ ان مہینوں کے دوران جنگ کرنا کیا ہے، گناہ کبیرہ ہے. ٹھیک ہے، گناہ کبیرہ ہے، بڑا کام ہے، یعنی کہ گناہ کبیرہ ہے. گناہ کبیرہ کا آپ کو پتا ہے نا، یہ خود بہت معاف نہیں ہوتے، ان کے لیے استغفار کرنی پڑتی ہے، اور اگر کفارے کے قابل ہو تو کفارہ دینا پڑتا ہے. تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، بلکہ ان مہینوں کے دوران جنگ کرنا، جنگ کا آغاز کرنا، لڑائی جھگڑے کرنا، یہ سب کچھ کیا ہے، گناہ کبیرہ. اب ساتھ ہی ایک اہم بات آ گئی، وسد، روک دینا، ان سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے. وکفر، اور انکار کرنا، بہی، اس کا، کس کا، اللہ کا، اللہ کے احکامات ہی کی ضمیر اللہ کی طرف. والمسجد الحرامی، مسجد حرام سے روکنا. واخراج، اور نکالنا، اہلی ہی، اس کے رہنے والوں کا، من ہوں، اس میں سے، یعنی مکہ کے رہنے والوں میں اس کو مکہ سے نکال دینا. کس کو نکالا گیا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو. ٹھیک ہے، اکبر، زیادہ بڑا ہے، سب سے بڑا ہے، عند اللہ، اللہ کے نزدیک. کبیر بھی مبالغے کا سا صیغہ ہے فعل کے وزن پر. ٹھیک ہے، اور اکبر بھی مبالغے کا صیغہ ہے افعال کے وزن پر، دونوں مبالغے کے صیغے، لیکن اکبر میں شدت زیادہ پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ درست ہے کہ حرام مہینوں میں جنگ کرنا گناہ کبیرہ ہے، لیکن اس سے زیادہ بڑا گناہ یہ ہے کہ کوئی اللہ کے راستے سے روکے، یعنی دین پر نہ چلنے دے. راستے سے مراد یہ نہیں کہ خالی مکہ کے راستے سے روکنا، حج سے روکنا بھی اس میں شامل ہے، وہ آگے آئے گا. اللہ کے راستے سے روکنا بمانے دین پر نہ چلنے دینا، مسلمان نہ ہونے دینا. مکہ میں مسلمانوں پر جو مظالم ہوئے، یہاں تک پھر انہیں مکہ سے نکال دیا گیا، مدینہ آ گئے تو ان پر حملے ہوئے، جنگیں ہوئیں. جرم کیا تھا ان کا، کیا کیا تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے، انہوں نے اللہ کا دین قبول کیا تھا. ان کو تو مجبور نہیں نہ کیا تھا کہ دین قبول کریں، ان کو اس بات کی بھی برداشت نہیں تھی کہ صرف یہ کیوں چلے دین پر، کیونکہ آغاز میں سورہ کافرون میں ہی کیا اللہ نے کہہ دیا، وَلَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ، تم اپنے رستے پر چلو، مجھے میرے رستے پر چلنے دو، چھوڑ دو. ٹھیک ہے،
लेकिन वो इस पर भी राजी नहीं थे ना। वो कहते नहीं, हम तो जिस रास्ते पर चलेंगे तुम्हें उसी पर चलाएंगे। तो यही यहाँ मुराद है, वसद्दुन अन सबीलिल्लाही। ठीक है, तो अल्लाह ने कहा इससे बड़ा, हराम महीनों में लड़ने से बड़ा गुनाह ये है कि अल्लाह के रास्ते से रोका जाए, अल्लाह के दीन पर अमल करने से रोक दिया जाए। वकुफ्रुम बिही, और इनकार कर दिया जाए इस दीन का। ठीक है, आप समझ आए, दोनों लाइनें मिल गई ना, अल्लाह के रास्ते से रोकना और उस रास्ते का इनकार कर देना। रास्ते से मुराद यहाँ दीन है ना, अल्लाह के दीन पर ना चलने देना और खुद भी अल्लाह के दीन का इनकार कर देना, ये ज्यादा बड़ा गुनाह है। वल मस्जिदिल हरामी, और रोक देना मस्जिद हराम से। मुसलमानों को रोक दिया था ना, निकाल भी दिया, और फिर उसके बाद मुसलमानों को उमरा हज करने की इजाजत नहीं थी। लिहाजा आपको पता है ना, हुदैबिया के साल जब मुसलमान गए थे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा, इतने साल तो गए ही नहीं, क्योंकि उन्हें पता था कि हमें तो जाने ही नहीं देना इन लोगों ने। तो फिर हिजरत का छठा साल है जब आपने ख्वाब देखा, तो मैं तवाफ कर रहा हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उमरे पे चलते, तो सहाबा तैयार हुए, 1400 सहाबा के साथ गए, तो जाने दिया था, उमरा करने दिया था, नहीं करने दिया था, जंग के लिए तैयार हो गए ना। तो फिर बीच में लोग पड़े, उन्होंने कुरैश को समझाया कि अगर तुम जंग करोगे तो लोग तुम्हें कहेंगे कि तुमने उमरे के लिए आने वालों को शिकस्त दी। दूसरी बात यह है कि मुसलमान अपने नबी के साथ बहुत ज़्यादा वफादार है, तुम उनके जज्बे का सामना नहीं कर पाओगे। और तीसरी अहम बात यह है कि आज तुम मुसलमानों को अपनी नापसंदीदगी की वजह से रोक रहे हो, कल को तुम हमसे लड़ोगे तो हमें भी रोक दोगे, तो ये नहीं हो सकता। तुम्हारी पसंद और नापसंद की वजह से किसी का हज बंद नहीं हो सकता, तुम इस वजह से नहीं रोक सकते, इस दबाव की वजह से। एक दबाव तो उन पर ये था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी सहाबा बहुत ऑर्गेनाइज्ड थे, तादाद भी 1400 काफी थी, बड़ी तादाद थी, लाखों के लश्कर नहीं हुआ करते थे अरब में, लाखों के लश्करों का सामना करना पड़ा रोम वगैरह में जाकर। ठीक है, तो इन जगहों में लाखों के लश्कर नहीं होते थे। आपको पता है सबसे बड़ी आर्मी किसमें आई थी, अरबों के हाँ जो जंगे हुई थी, सऊदीया में जो जंगे हुई थी, ग़ज़वा अहज़ाब में, कितनी तादाद थी, 10,000, एंड दैट वॉज द मैक्सिमम, पूरा अरब समझे आ गया था, अरब की सारी यूथ आ गई थी, हर कबीले ने हजार हजार जवान प्रोवाइड किए, तो ये टोटल स्ट्रेंथ थी उस वक्त, बहुत बड़ा लश्कर था, बहुत बड़ा। ठीक है, और रोम के खिलाफ जो पूरे अरब से सिर्फ सऊदीया से नहीं, उस वक्त का जितना अरब था सब में से भेजा गया था लश्कर, वो 60,000। ठीक है, तो लिहाजा 1400 बहुत बड़ी तादाद थी उस वक्त के हिसाब से। और दूसरी बात यह है कि मुसलमानों को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल तरबियत से शदीद ऑर्गेनाइज कर दिया हुआ, और वो अपने मकसद पे बहुत ज़्यादा यूनाइटेड थे। जो मैं आपको बार बार कहती हूँ ना कि जमात वाला नज़्म व ज़ब्त पैदा करो, क्योंकि सबसे पहले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही पैदा किया। लिहाजा जब उन्होंने भेजा था अपना सफीर, तो उसने जाकर क्या कहा था, हथियारों से नहीं डरे थे वो लोग, ना वो लड़ने से डरे थे, क्योंकि वो तो कबायली लोग थे, जैसे हमारे कबायली लोग लड़ते रहते हैं, वो भी लड़ते रहते हैं, उनका मशवरा यही था। तो उसने जाकर कहा कि मैंने कैसर और किसरा के दरबार देखे, मगर जैसी दोस्ती और जाँबाजी मोहम्मद के साथियों में है मैंने कहीं नहीं देखी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो उस यूनिटी से, उस तंजीम से डरे, यूनिटी का ही नाम है तंजीम, नज्म सब डिसिप्लिन। और फिर दूसरे कबाइल ने भी दबाव डाला कि तुम इनको नहीं रोक सकते अपनी पसंद और नापसंद की वजह से। तो ये सारी चीज़ों की वजह से फिर इन लोगों ने मुआहिदा किया, और अगले साल फिर मुसलमानों ने आकर उमरा किया। ठीक है, तो मुसलमानों का जो भी मुसलमान हो जाता था उसका उमरा करना, यानी ये बैतुल्ला में दाखिला मना कर देते, हज उमरा उसके लिए नहीं जायज़ मानते थे। ठीक है, यही अल्लाह ने कहा कि मस्जिद हराम से रोकना। वा इखराज अहलिही मिन्हु अकबरु इंदल्लाह, और इसके रहने वालों का इसमें से निकाल दिया जाए, मक्का के रहने वालों का, जो मक्का में रहते हैं वो काबा में ही रहते हैं ना, हरम की हदूद तो बहुत बड़ी है, सिर्फ काबा जो हरम की जो है क्या होता है कॉम्प्लेक्स, वही तो हरम नहीं है ना, हरम की तो हदूद है, मशरिक की तरफ इतनी, मगरिब की तरफ इतनी, शुमाल इतनी, जनूब इतनी, तो उसमें ऑलमोस्ट पूरा मक्का ही आ जाता है। ठीक है, तो क्या हाजा मक्का के रहने वाले, हरम के रहने वाले, वो ऐसी सरजमीन पर रहते हैं जहाँ के रहने वालों का माल जान हलाल नहीं है,
हालत जंग में भी लूट मार नहीं की जा सकती, कत्लो गारत नहीं की जा सकती सिवाय इसके कि कुछ जरूरत हो। तो वहां के रहने वालों को इन लोगों ने निकाल दिया और उनके मालों पर कब्जा कर लिया। लिहाजा जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह किया तो आपसे बिलाल रजी अल्लाह उन्होंने पूछा कि आप अपने आबाई घर पर उतरेंगे, तो आपने कहा तालिब ने हमारे लिए छोड़ा ही क्या है। अबू तालिब के बेटे जो थे ना, उन्होंने सारा बेचबूछ लिया, हमारी जैसे होता ना निकाल दिया तो पीछे बाल पे कब्जा कर लिया, तो जो जो निकाले गए लोग उनके खानदान वाले ने उनका माल हड़प लिया। कैसे कि जी ये नहीं कि जैसे दुश्मनों का माल होता है पीछे रह गया हमने ले लिया। तो अहले मक्का वालों के जी माल गनीमत, आपको पता है कि अहले मक्का वालों का हदम के लोगों का जो माल है आज भी जो उनकी जायदाद है, हमेशा से ये कानून अल्लाह ने दिया और ये वाज़े कानून है कि हरम की जो जायदाद है वो बेची खरीदी नहीं जाती, वो हाजियों के लिए खुली है, उसका किराया नहीं लिया जाता। जब लिया जाता है तो मैं उसका कुछ नहीं कह सकती क्योंकि वो हुकूमतों के काम है ना। बुनियादी तौर पर हाजियों के लिए खुला है अहाता, और उम्र फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने बाकायदा हुक्म दिया था किसी घर के आगे गेट नहीं लगाया जाएगा, बड़ा गेट ना, अपने कमरों के आगे दरवाजे लगाओ, जो बाहर कंपाउंड है ना सहन है उनके आगे गेट नहीं लगाया जाएगा। तो हाजी आते थे और रहते थे, ना ये जायदाद बेची जा सकती है, ना खरीदी जा सकती है, ना ट्रांसफर हो सकती है, ये इसी तरह चलती रहेगी, ये हरम की जमीन है और हाजियों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट इससे फायदा उठाना हक है उनका, इसका किराया लेना जायज नहीं है। ठीक है, तो लिहाजा वहां के रहने वालों को निकाल देना, उनकी जायदाद पर कब्जा कर लेना भी हराम। तो अल्लाह ने कहा कि बेशक हराम महीनों में जंग करना तो मना है, लेकिन उससे भी बड़ा गुनाह ये है कि लोगों को दीन पर चलने से रोक दिया जाए, अल्लाह के दीन का इनकार किया जाए, लोगों को हज करने से रोक दिया जाए, मस्जिद में आने से रोक दिया जाए, और क्या किया जाए, उनको हरम की हदूद से निकाल दिया जाए, यानी हरम के रहने वालों को हरम से निकाल दिया जाए, हरम के रहने वालों को बेघर कर दिया जाए, उनके घर माल पर कब्जा कर दिया जाए, ये इससे भी बड़ा गुनाह है। लिहाजा अगर ये जुराइम सरजद हो रहे हो तो इन जुराइम की रोकथाम के लिए जंग की जा सकती है खुद भी। ठीक है, यानी ऐसा फितना, टेररिज्म जैसा फितना भरपा अगर हो तो उसकी रोकथाम के लिए जंग की जा सकती है, और अगर हमला कर दिया जाए वो तो आप पहले ही पढ़ चुके हैं, आपने पहले पढ़ा ना, अल्लाह ने कहा कि हराम महीनों में उनसे जंग मत करो, हाँ अगर वो तुम पर हमला बनो तो फिर हराम महीनों में भी जंग करो, वो तो आपने पहले पढ़ लिया। अब ये जंग करने के आगाज करने के बारे में बात हो रही है कि हराम महीनों में जंग अगर जरूरत पड़ जाए, अल्लाह रब्बे करीम बता रहे हैं वैसे तो जंग करना हराम है, हराम महीनों में मत करो, यानी कि किसी वैसे ही आपने किसी सबब से करना है, कोई ऐसा मसला है जिसको डिले किया जा सकता है तो डिले कर दो, लेकिन अगर हालात ऐसे हैं कि हरम की हदूद तोड़ी जा रही हैं, हरम का वक़ार ख़राब किया जा रहा है, हरम के रहने वाले जो हैं वो तकलीफ़ उठा रहे हैं, उनकी इज्जत जान माल महफूज नहीं है, कब्जा हो गया हरम के ऊपर, तो ऐसी सारी सूरतों में फिर इस जुर्म की रोकथाम के लिए हराम महीने में भी जंग की जा सकती है। ठीक है, तारीख में ऐसा कई बार हुआ, आप देखिए कि जब करामता ने बहुत सर उठाया ना तो करामता ने हरम पर कब्जा कर लिया, एक फिरका था करामता, उसे फिरका बातनिया भी कहते हैं, इन लोगों ने हरम पर कब्जा कर लिया और हाजियों को ये हरम नहीं आने देते थे क्योंकि वो कहते थे हम मुसलमान हैं और बाकी सारे काफिर, तो वो हाजियों के काफिलों को यानी कि बहुत लूट मार करते थे, गुलाम बना लेते थे, कतरी करते थे, औरतों को करीजे बना लेते थे, बहुत जुल्म रहा, और 20 साल तक उन्होंने हरम के इलाके पर कब्जा रखा और हज बाकायदा तौर पर मुनक्किद नहीं हुआ, जिनके लोग अपने तौर पर कर लेते थे, हुकूमत के जेरे असर हज नहीं हुआ, और उन्होंने काबे से हजरे अस्वद भी निकाल दिया, उन्होंने अपनी एक जन्नत बनाई हुई थी वहां ले गए, वो कहने लगे जन्नत का पत्थर है जन्नत नहीं रहेगा। तो इस तरह के मसाइल थे, आखिर उनके साथ जंग हुई, तारीख पढ़िए जरा पुरानी बात है। ठीक है, करामता का जो मसला है तकरीबन 150 साल मुसलमानों के लिए मसला बना रहा, क्योंकि ये इसका नाम से ही आपको अंदाज़ा होगा फ़िरका बातनिया, ये ज़ेर ज़मीन किस्म की तहरीक थी, तो बड़े बड़े मुसलमान हुक्मरान और उलमा इनके हाथों मारे गए, नूरुद्दीन जंगी भी इन्हीं के हाथों मरे, और सलाहुद्दीन अयूबी को ये मार तो नहीं सके लेकिन सलाहुद्दीन अयूबी भी इनके खिलाफ लड़ते रहे। फिर इस फितने का खात्मा जो है सही मानों में जो हुआ वो ये तातारियों के हाथों में, जी ये हलाकू खान जो था
उसके चचा को इन्होंने मरवा दिया था, फिर हलाकु खान ने हमला करके तो इनकी वो जन्नत शन्नत भी जला दी और सारा कुछ हुआ। ये सब एक ट्रेन थी पूरी, तो इस शर में से भी खैर निकली, तातारियों का जो हमला है उस शर में से भी ये खैर निकली कि अल्लाह रब्बे करीम ने इनका जोर, मुसलमान असल में बहुत थे लेकिन छोटी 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 रियासतों में तकसीम हो चुके थे, किसी में इतनी कुव्वत नहीं थी कि बातनिया फिरके का जोर तोड़ सके, तो फिर अल्लाह ने तातारियों के हाथों उनका खात्मा कराया। तभी तो इकबाल कहते हैं, है आयो रिश्ते तातार के अफसाने से, पासवा मिल गए काबे को सनम खाने से, कि काबे का तहफ़ उस वक्त मुसलमान बज़ोर कुव्वत नहीं कर पा रहे थे, तो फिर अल्लाह ने हलाकु खान के ज़रिए इस फिरके का जोर तोड़ा और मुसलमानों ने फिर जाके बगदाद के दरख्वास्त की उलमा ने कि ये हमारा मुकदस मकाम है तो हमें दे दिया जाए, और उसने फिर ऐसा किया भी। बहरहाल तो ये तारीख की बात है, बात दूर चली जाएगी, मैं आपको बतौर मिसाल बता रही हूँ कि ऐसे मसाइल होते रहे हैं। आपको पता है सऊदी गवर्नमेंट में भी 70s में, एग्जैक्टली अब मुझे ये याद नहीं है, लेकिन 70s में जो है काबे पर कब्जे की कोशिश की गई थी और इन्होंने जो टेररिस्ट थे इन्होंने अंदर से दरवाजे वगैरह बंद कर लिए। जो उनका अमीर था वो मेहंदी होने का दावेदार था कि मैं मेहंदी हूँ, जो इमाम मेहंदी आने है ना मैं वो मेहंदी हूँ, और वो बैठ गया मकाम इब्राहिम पे चढ़ कर बजोरे कुव्वत यानी कि ना गन पॉइंट पे हाजियों को कह रहे थे कि बैठ करो इसकी, बैठ करो। फिर सऊदी हुकूमत ने फौजें मंगवाई कई ममालिक से, फ्रांस के भी कुछ लोग आए क्योंकि इंटरनेशनल मसला था ना, तो फिर उन्होंने पाकिस्तान से भी गए, सारी दुनिया से ही आए, फौज के मुख्तलिफ दस्ते लोगों ने भेजे, माहरीन भेजे, इंजीनियर्स भेजे, फिर बहरहाल कर कर आके उन्होंने फिर उनको पकड़ा, फिर उनको सजाए मौत दी गई। सारा वो अरब ही था, वो सऊदी आदमी ही था, सऊदी ही था, पता नहीं किसने उसको बदलाया या क्या साजिश थी। अब आपको पता पूरे हकायक तो फिर नहीं ना बताते, मगर वो मेहंदी होने का दावेदार था तो उसने कब्जा करके काबे पर तो दरवाजे से वाजे बंद करके तो बैठ गया। तो ये इस तरह के फितने जब भरपा हो तो फिर क्या किया, जब ऐन हज का मौका था, हज के दिन थे तो उसने कब्जा कर लिया, तो अब फिर क्या बैठ के तमाशा देखते, क्या अब ये नहीं कि जुल्हज गुजर जाए मुहर्रम गुजर जाए तो फिर लोगों को छुड़ाएंगे, उस वक्त तो कुछ करना ही था ना। तो फिर ये हफ्ता भर जो है ये कश्मकश चली थी, फिर अल्लाह के फजल से छुड़ा लिया गया लोगों को, वो लोग पकड़े गए, उनको फिर सजाए मौत हुई, सारा कुछ हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि इस किस्म के जब फितने भरपा हो तो उस वक्त फिर ये नहीं कहा जाएगा कि हराम महीना है, हराम जगह है, क्योंकि लोगों की जान को खतरा है ना, मसाइल है सारे, फिर उस वक्त जंग भी होगी, सारा कुछ होगा, ठीक है। लेकिन उस वक्त भी कोशिश फिर ये की जाती है कि जल्द अज जल्द फितना ख़त्म कर दिया जाए और फिर सजाएं वगैरह भी बाहर ले जाकर दी जाती हैं, हरम के हदूद से ले जाते हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर असूल ये दिया जा रहा है कि अगर फितना भरपा किया गया, टेररिज्म भरपा किया गया, तो फिर चाहे हराम महीना हो और हरम की हदूद हो, फिर कुछ तो करना पड़ेगा ना, ठीक है। वल फितना तो, और फितना अकबर ज्यादा बड़ा है मिनल कत्ल, कत्ल से। फितना क्या है? टेररिज्म, आसान लफ्ज इस्तेमाल करें, टेररिज्म कत्ल से बड़ा जुर्म है। कत्ल से मुराद यहाँ जंग, कि जंग करने से बड़ा जुर्म ये है कि टेररिज्म फैलाया जाए। यहीं से ये असूल भी डिराइव आउट होता है कि काबे में पनाह लेने वाले हर बंदे के लिए पनाह है ना, लेकिन किसी मुजरिम के लिए नहीं। ये नहीं है कि कोई कातिल जो है कत्ल करने के बाद हर में घुसकर बैठ जाए तो उसको छोड़ दिया जाए, ये नहीं होगा। क्योंकि अगरचे हमारे पास शदीद शिद्दत पसंद लोग ये कहते हैं, हम पाकिस्तानी जो लोग हैं ना या बड़े सगीर के लोग हैं, हमारे पास शिद्दत पसंद उलमा कहते हैं कि कातिल भी छुप जाए तो हरम में बैठा रहे, लेकिन नहीं, ये आयत इस पर दलील है कि हरम की पनाह का मतलब कानून को धोखा देना नहीं। लिहाजा अगर ज्यादा मकदार में टेररिस्ट घुस जाए और कब्जा कर ले तो उनके खिलाफ हराम महीने में हराम जगह पर जंग की जाएगी। तो एक बंदा अगर किसी को कत्ल करके या जिना करके या डाका डाल के या कहीं बम जो है फाड़ के खुद काबे में जाकर छुप जाएगा तो उसको भी निकाल कर सजा दी जाए, ठीक है। डाकुओं चोरों को पनाह नहीं देता हरम। अगर ऐसा होता तो फिर आप देखें ना, हरम की हदूद में किसी को सजा दी जाती? हरम की हदूद में सजा दी जाती है कि नहीं दी जाती? मुजरिमों को सजा मिलती है या नहीं मिलती, पता है या नहीं? मिलती है। अच्छा अच्छा, रियाम मिलती है बाकायदा। मस्जिद हरम जो है काबे की और मदीने की, दोनों मस्जिद हराम में सजा के लिए बाकायदा अहाते हैं, जहाँ जुम्मा के दिन सजाएं जो हदूद की है ना वो जारी होती है, क्योंकि हद की सजा का असूल रखा हुआ है ना सरेआम हो, तो लिहाजा सरेआम सजाएं वहाँ दी जाती हैं। कातिलों को जो है बिहेडेड किया जाता है, यानी सर कलम किया जाता है और हाथ वगैरह भी काटे जाते हैं। जानियों को भी बाज़ औक़ात सजाएं होती हैं, ठीक है। वहाँ जुराइम की रेशो चूंकि बहुत कम है तो बहुत कम होती है, लेकिन जब होती है तो वहाँ भी होती है, ठीक है। तो यहाँ खून हरम में बहाने से मना से मुराद ये नहीं है कि
جو حرم میں جرم کرے گا اس کو حرم میں سزا نہیں دی جائے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سزا دیتے تھے مسجد نبوی کی حدود میں؟ جاری کرتے تھے مدینے میں سزائیں کہ نہیں کرتے تھے؟ یہ اتنی سوچنے والی بات ہے. مدینہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سال بحیثیت چیف جسٹس گزارے ہیں نا, حاکم بھی تھے چیف جسٹس بھی تھے. مساک مدینہ کی شک تھی نا کہ چیف جسٹس آف مدینہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے, فائنل ڈسیزن آپ کا ہوگا. تو آپ مدینہ کی حدود کے اندر سزائیں جاری کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے؟ کرتے تھے نا. کبھی آپ نے پڑھا ہے کسی حدیث میں کہ کہا ہو آپ نے کہ مدینہ کی حدود سے باہر لے جاؤ؟ خاص مسجد کے اندر تو نہیں کرتے تھے کیونکہ مسجد بہت چھوٹی تھی, کمپلیکس نہیں تھا اس کو, کہتے ایک کمرہ تھا. لیکن جس طرح مکہ کی حدود جو ہے وہ پورا مکہ ہی تقریباً آ جاتا ہے, مدینہ کی بھی حدود ہے. اب میں نے زبانی تو یاد نہیں کی ہوئی لیکن باقاعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیفائن کیا ہوا ہے کہ مشرق کی طرف اتنے میل, مغرب کی طرف اتنے میل, شمال کی طرف اتنے میل, جنوب کی طرف اتنے میل, وہ سارا ایریا حرم ہے. تو وہی بات ہے, پھر آلموسٹ پورا مدینہ آ جاتا ہے. تو پورا مدینہ حرم ہے, ٹھیک ہے. تو مکے میں بھی جب سزا ہوتی ہے, یہ آج بھی مدینہ میں ہوتی ہے, تو خاص کوئی پریئر ہال میں لا کے تھوڑی سزا دیتے ہیں. وہ انہوں نے بیچ میں جگہ سزا کے لیے بنائی ہوئی ہے علیحدہ, ٹھیک ہے. تو لہٰذا حدود کی حرم کے اندر مجرم کو سزا دی جائے گی. یہ غلط فہمی ہے کہ قاتل بھی جا کے چھپ جائے تو اس کو پکڑا نہیں جا سکتا. نہیں, یہ غلط, یہ تو خدا نہ خواستہ پھر جرم کو فروغ دینے والی بات ہے. یہ تو اس طرح کی بات ہے کہ جیسے ہمارے مجرم جا کے سیاسی پناہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں برطانیہ میں یا امریکہ میں, یہ تو اس طرح کی کہانی بنا رہے ہیں. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے. مجرم جہاں بھی چلا جائے اللہ کے قانون کو توڑ کر, اس کو کوئی چیز پناہ نہیں دے گی, ٹھیک ہے. اور اللہ کیا کہہ دیں, قتل سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ قتل سے بڑا گناہ کیا ہے؟ ٹیررزم, فتنہ. یہ بات ہماری حکومت سمجھ لے یا سمجھ لیتی تو فتنے کا خاتمہ ہو گیا ہوتا, ٹیررزم کا خاتمہ ہو گیا ہوتا. ابھی آپ پڑھیں گے آگے سورہ مائدہ میں ٹیررزم کی تفصیلی سزائیں. اللہ رب کریم نے فرمایا یقتلونا, انہیں تکلیف دے کر, اذیت دے کر قتل کرنا. صرف سادہ نہیں کہا, یقتلونا نہیں کہا, یقتلونا, انہیں تکلیف دے کر, اذیت دے کر قتل کرو جو ٹیررسٹ ہو, اور ان کا ایک ہاتھ اور ایک پاؤں کاٹ دو. انہیں قید میں بھی ڈال سکتے ہیں, ان کو جلا وطن بھی کر سکتے ہیں. یعنی ایک وقت میں ایک سے زیادہ سزائیں بھی امپلیمنٹ ہو سکتی ہیں. یعنی یہ ٹیررزم کی نوعیت پر منحصر ہے نا. بڑے بڑے ٹیررسٹ جیسے ہیں تو ان کو بطور سزا پہلے ان کے ہاتھ پیر کاٹے جائیں پھر پھانسی چڑھا دیا جائے, یا ہاتھ پیر کاٹ کے جلا وطن کر دیا جائے, یا ہاتھ پیر کاٹنے کے بعد قید کر دیا جائے, یا کچھ عرصہ قید رکھ کر جو ہے وہ سزائے موت دی جائے. اور سزائے موت میں انہیں تکلیف دہ موت دی جا سکتی ہے. ویسے اسلام میں حلال نہیں ہے زنا کے علاوہ اور ہوموسیکشوالٹی کے جرم کے علاوہ, لواطت کے علاوہ کسی جرم میں اذیت ناک موت نہیں دی گئی, بلکہ کہا گیا فوری موت دو, سڈن موت دو, ٹھیک ہے نا. ایک دم سے سر کاٹ دیتے ہیں. کیوں کاٹتے ہیں ایک دم سے سر؟ تاکہ فوراً مر جائے, یا پھر پھانسی دے دیتے ہیں کہ فوراً مر جائے. لیکن اس کے لیے اللہ رب کریم نے یہ بھی اجازت دی, یصلیبون, انہیں صلیب چڑھا دی. تو صلیب چڑھانا پتہ ہے نا آپ کو, بتایا تھا میں نے پہلے بھی, ہاں جی, کہ لکڑی کا کراس سا بنا کر, یا لوہے کا بھی ہو سکتا ہے, تو لوہا بہت آ گیا, تو ہاتھ پیر جو ہے باندھ دیے جاتے ہیں یا ٹھوک دیے جاتے تھے. پرانے زمانے میں کیل بھی ٹھوک دیتے تھے, تو اس کو انجر کر کے, زخمی کر کے چھوڑ دیتے ہیں, یا ویسے ہی باندھ کے چھوڑ دیتے ہیں, وہ پھر اس پہ لٹکا لٹکا مرے. یہ کس لیے ہے؟ شدید تکلیف کے لیے. تو اللہ نے یہ بھی اجازت دی کہ ٹیررزم ہمارے ہاں اور کسی جرم میں صلیب دیے جانے کی اجازت نہیں ہے سوائے ٹیررزم. ٹیررسٹ کو صلیب بھی دی جا سکتی ہے, اور اس کو تکلیف دہ طریقے سے بھی مارا جا سکتا ہے, کہ جیسے سٹوننگ کر کے مارنا, یا کسی اور تکلیف دہ طریقے سے مارنا. اور پھر یہ بھی کہا کہ اس سزا کو لوگ بھی دیکھیں. اگر آج جب ہمارے ہاں ٹیررزم شروع ہوا تھا, ٹیررسٹوں کو یہ سزائیں مل رہی ہوتی ہیں, تو اب تک ٹیررزم رک چکا ہوتا, نام و نشان ختم ہو چکا ہوتا, فتنہ رک سکتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر پھر کیا ہوتا ہے, حقوق انسانی کی تنظیمیں کھڑی ہو جاتی ہیں. ڈرامے چل رہے ہیں نا ہمارے, پوری دنیا میں چل رہے ہیں, کہ یہ غیر انسانی سزائیں ہیں. کن کے لیے؟ جو لوگوں کو مار رہے ہیں, ہے نا. یہی اللہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو قتل کر دو, کیونکہ قتل سے بڑا مسئلہ ٹیررزم ہے. صحابہ نے جو اس فلسفی کو پڑھا اسلام کی, ہم بھگت رہے ہیں, ہم بھگت رہے ہیں. ان چند مجرموں کی جانوں کے لیے یہ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں, اور اس کے بدلے اتنے سال میں ہمارے کتنے فوجی شہید ہوئے, ہمارے کتنے پولیس والے شہید ہوئے, ان بیچاروں کا تو کوئی نام ہی نہیں لیتا, ہمارے کتنے پولیس والے شہید ہوئے.
कितने बेगुनाह बच्चे मरे, कितने बेगुनाह आप देखें मर्द मरे, कितने औरतें बेवा और कितने बच्चे यतीम हुए, कितने घराने बेसहारा हुए। मैं एक किसी के घर गई हुई थी, 3-4 माह पहले की बात है, तो खबरें चल रही थी उनके घर, मेरे तो खैर टीवी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, तो उनके घर खबरें चल रही थी, तो वो एक खातून का वो दिखा रहे थे, वो बता रही थी कि वो ये कराची में फायरिंग हुई, तो उसके बेटे को, जवान लड़का था, तो उसके बेटे को जो है ना कमर की रीढ़ की हड्डी में गोली लग गई, तो गोली तो निकाल दी डॉक्टरों ने, मगर वो टोटल जो है ना अपाहिज हो गई। अब डॉक्टर कहते हैं कि इसका ऑपरेशन होगा, पता नहीं, वो बता रही थी कितने पैसे लगेंगे, तो वो कह रही थी, अपील कर रही थी कि मेरे पास तो पैसे नहीं है, तो कोई मेरे बच्चे का ऑपरेशन करा दे। बिल्कुल जवान लड़का, और वो इतना रो रही थी वो औरत, और इतना मुझे तकलीफ हो रही थी देखकर, आप खुद सोचें कि किसी का जवान बच्चा इस तरह हो जाए, बूढ़ी माँ हो, तो क्या उसके दिल की कैफियत होगी। तो बता रही थी कि मेरा एक ही बेटा है, मेरा शोहर भी नहीं है, तो मेरे पास तो पैसे नहीं है, तो कोई अल्लाह का बंदा मेरे बेटे का ऑपरेशन करा दे। हो सकता है किसने करा दिया हो, लेकिन इस तरह का एक ने कितने ही केसेस होंगे, कौन सबके लिए पहुंच सकता है। तो लिहाजा अल्लाह रब्बे करीम यही कहते हैं कि टेररिज्म जो है वो कत्ल से बड़ा गुनाह है और बड़ा मसला है, लिहाजा टेररिस्ट जो है उनको कत्ल कर दो। ये इब्तदाई अहकाम है, तफसीली अहकाम मायदा में आएंगे। आप देखिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना बहुत रहम दिल थे ना, कि नहीं थे? थे। जब रजम वगैरह किया जाता था आप साथ जाते थे? नहीं जाते थे, आपको अच्छा नहीं लगता था, है ना? लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा सख्त सजा टेररिस्टों को दी। कबीले उवैना के कुछ लोग आए और इस्लाम की तालीमात जानने के लिए रुके, तो बीमार हो गए, मदीना की आबो हवा रास नहीं आई, बहुत ठेठ पेंडू थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनको ऊँटों की चरागाह में रखो, ये ऊँटों का दूध और पेशाब पिए, ये उससे ठीक हो जाएंगे, उनके पेट फूल गए और बीमार पड़ गए। तो वहाँ उनको रख दिया, तो वो देहात के थे, वो वहाँ रहकर ठीक हो गए, बाड़े में रहकर। तो ऊँट बहुत ज़्यादा थे, मुसलमानों के भी, रसूल अकरम वसल्लम के जाती भी थे, उनकी नीयत खराब हो गई, क्योंकि अरबों की सबसे बड़ी दौलत ऊँट थी, तो चूंकि कोई खतरा नहीं था, तो लिहाजा सिर्फ 2 सहाबी जो थे वो ऊँटों के देखभाल के लिए वहाँ रहते थे, उन्होंने उन दोनों को शहीद कर दिया। इस किस तरह के उनकी आंखें निकाल दी, हाथ काट दिए, और उनको ना तड़पता हुआ, इनके हाथ पैर काट के आंखें निकाल कर, तो तड़पता हुआ छोड़कर, तो ऊँट लेकर भाग गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पता था, एक सहाबी ने दूर से देखा कि आग लगी हुई है जो है ना बाड़े में, उन्होंने आकर देखा, उन्होंने फिर ये नहीं बताया, बहरहाल उन लोग पकड़े गए। तो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें वही सजा दी जो उन्होंने सहाबा के साथ सलूक किया था, आपने इनकी आंखें निकलवा दी, हाथ पर कटवा दिए, और उन्हें दूर पर तड़पता छोड़ दिया, और मदीने वालों को मना कर दिया कि इनको पानी नहीं देना। आप देखिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा रहम दिल कोई नहीं था, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेररिस्टों को बैनी ही वही सजा दी जो उन्होंने सहाबा के साथ सलूक किया था, उन्हें सीधा कत्ल नहीं किया, क्यों? किसी को जुर्रत ना हो आई ऐसा करके। तो फिर जो आप, फिर बात वही आ जाती है कि जो आज रहमदिल बनते हैं वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा रहमदिल नहीं है। अनस कहते हैं मैं 10 साल आपके पास रहा हूँ, 10 साल में आपने कभी मुझे नहीं डांटा कि अनस तूने ये क्यों नहीं किया, या अनस तूने वो क्यों किया, कभी नहीं डांटा। तो एक मरतबा कहते हैं कि मुझे किसी काम से आपने भेजा, तो मैं बच्चों में लग के खेलने लगे, बच्चे तो थे, भूल गया, तो कुछ देर बाद खेल कर वापस आया, तो जिस अम्मा के घर थे, यानी हमारी जिस माँ के घर थे, तो वो पूछने लगी कि तुम काम से गए थे, फलां करके आए, तो कहते मैंने कहा मैं तो भूल गया, तो मुझे डांटने लगी, तो आपने कहा अनस को मत डांटो, अगर अल्लाह का हुक्म ना होता तो अनस ना भूलता। इस तरह का आपका मिजाज था। जैद बिन हारिसा ने पूरी जिंदगी आपके साथ गुजार दी, कभी नहीं डांटा। अली रजी अल्लाह को 2.5 साल का गोद लिया, सारी उम्र कभी नहीं डांटा। आपके मिजाज में इतनी नरमी थी, मगर टेररिस्टों पर आपने नरमी नहीं दिखाई। क्यों? कि फिर टेररिज्म जब चलता है तो वो नतीजे निकलते हैं जो आज हम भुगत रहे हैं। वजीरस्तान के लोग बेघर होकर बैठे हुए हैं, अफगानिस्तान के लोग बेघर होकर बैठे हुए हैं। आप सब पाकिस्तान वालों को ले तो आप देखे, वाना वजीरस्तान के लोग बेचारे किस हाल में जी रहे हैं। तो इसीलिए अल्लाह ने फरमाया कि कत्ल कर दो उन लोगों को, सजाएं दो, और याद रखो कि टेररिज्म कत्ल से बड़ा फितना है। ठीक है, ये बात समझ में आई? आपका जहन क्लियर होना चाहिए, क्योंकि इस्लाम पर एतराज़ात बहुत किए जाते हैं, लेकिन टेररिज्म ऐसी ही सजाओं के मुस्तहिक है, टेररिस्ट। और अगर इन सजाओं पर अमल दरामद आज शुरू हो जाए, तो 2-3 सालों में जिस मुसीबत का नाम टेररिज्म है ना, हमारी उससे जान छूट जाए।